Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. Our topic is welding process. Already we defined welding, so today's our topic is welding process. Welding process is divided two groups. One group is fusion group and second is pressure group. Definition of fusion welding. It is defined as melting together and joining metals by means of heat. लेट्स सी स्टूडेंट्स, अगर हम उर्दू में इसको डिफाइन करें तो उर्दू में ये है कि दो धातों को हरारत की मदद से पिघला कर जोड़ने के अमल को फ्यूज़न वेल्डिंग कहते हैं। फ्यूज़न ग्रुप में हम इस फ्यूज़न ग्रुप को तीन हिस्सों में डिवाइड करते हैं। वन इज इलेक्ट्रिक आर्क वेल्डिंग, टू इज गैस वेल्डिंग एंड थ्री इज थर्मेट वेल्डिंग। Let's define electric arc welding. The welding in which the electric arc is produced to give heat from the purpose of joining two surfaces is called electric arc welding. अगर हम इसको देखें तो इलेक्ट्रिक आर्क वेल्डिंग में एक ट्रांसफार्मर यूज़ होता है। उस ट्रांसफार्मर से हम रिक्वायर्ड वोल्टेज लेकर करंट इलेक्ट्रोड के ज़रिए शोला पैदा करते हैं और दोनों धातों को शोले की मदद से पिघलाकर आपस में जोड़ देते हैं। दिस इज इलेक्ट्रिक आर्क वेल्डिंग। Let's define now gas welding. Gas welding is a welding process that melts and joins metals by heating them with a flame caused by a reaction of fuel, gas and oxygen. अगर हम इसको उर्दू में इसमें देखें तो इसमें ये होता है कि ये होता है कि दो गैसेस इस्तेमाल की जाती हैं। एक गैस बतौर फ्यूल गैस जिसे हम ईंधन के तौर पर इस्तेमाल करते हैं और दूसरी गैस ऑक्सीजन जो कि जलने में मावनत करती है। उन दोनों को मिलाने से मिक्सिंग चैम्बर में ला के शोला बनाया जाता है और शोला बनाने के बाद हम दोनों धातुओं को पिघलाते हैं और जब वो पिघल जाती हैं तो फिलर मेटल के जरिए उनको जोड़ दिया जाता है। इसमें एक चीज़ जो काबिल ज़िक्र है वो ये कि फ्यूल गैस अगर हम चाहें तो एक तरीका ये है, एक तरीका में हम एसिटिलीन गैस यूज़ करते हैं जो इकोनॉमिकली सस्ती पड़ती है। ज़्यादा मोस्टली वही यूज़ की जाती है। एसिटिलीन बतौर फ्यूल होती है और ऑक्सीजन गैस साथ जलने में मावनत करती है। इस तरह हम उन दोनों को मिलाकर शोला बनाते हैं और शोला बनाने के बाद दोनों धातुओं को पिघलाकर वेल्ड किया जाता है। दूसरा तरीका जो निस्बतन महंगा है उसमें हम हाइड्रोजन गैस को बतौर फ्यूल गैस इस्तेमाल करते हैं और ऑक्सीजन एज पर पहली टाइप के हम उसमें जलने में मदद देने के लिए इस्तेमाल करते हैं। दोनों को मिलाकर शोला बनाया जाता है और शोला बनाने के बाद वेल्डिंग को प्रोसेस का मुकम्मल किया जाता है। इस तरह ये फ्यूज़न वेल्डिंग की एक दूसरी किस्म जो है जिसको हम मोस्टली यूज़ करते हैं। Let's see thermite welding. Process in which heat for welding is produced by superheated molten metal from the chemical reaction of thermite. इस तरीका में अगर हम उसको डिफाइन करें तो इसमें ये होता है ट्रांसलेशन इन उर्दू कि दो तरह के केमिकल्स यूज़ किए जाते हैं और दोनों केमिकल को मिलाया जाता है। उससे जो हरारत पैदा होती है उस हरारत की मदद से थर्मेट वेल्डिंग को मुकम्मल किया जाता है। ये तरीका मोस्टली हमारे आम जगहों पे आम इंडस्ट्रीज में यूज़ नहीं किया जाता, थोड़ा सा महंगा है। बहरहाल ये भी एक तीसरी किस्म है जिसमें फ्यूज़न वेल्डिंग के जरिए वेल्डिंग का प्रोसेस मुकम्मल करते हैं। Let's define pressure welding now. Process in which the heat for producing weld is generated by resistance to the flow of current through the parts are to be joined. The application of external force is required in this welding. प्रेशर वेल्डिंग में हम दो धातुओं को किसी भी तरीके से हीट देकर नरम करते हैं और नरम करने के बाद किसी तीसरी कुव्वत से लाइक हैमर करना या किसी प्रेस के अंदर रखकर धातुओं को, चूँकि वो नरम होती हैं, आपस में दबाव डालने से, हैमरिंग करने से, चोट लगाने से वो आपस में जुड़ जाती हैं। इस तरह इसको हम प्रेशर वेल्डिंग कहते हैं। Pressure welding has two kinds: blacksmith forge, resistance welding. Blacksmith means forge welding. Welding definition of this welding is welding process in which components to be joined are heated to hot working temperature range and then forged together by hammering or similar means. इसको फोर्ज वेल्डिंग के नाम से भी पुकारा जाता है। मोस्टली ये हमारे आम दुकानों पे या बाज़ारों में की जाती है। इसमें
दो दाती टेकड़ों को या प्लेटों को किसी ओपन भट्टी में रखकर गर्म किया जाता है। चूँकि उस भट्टी में टेम्परेचर मेल्टिंग टेम्परेचर नहीं होता, बल्कि वो हीटिंग जोन होता है और उसमें दांतों को गर्म किया जाता है, और जब वो पिघलने के करीब हो जाती है तो उनको निकाल कर किसी एनवल पर रखकर हैमरिंग की जाती है। इस तरह ये जोड़ने के अमल को फोर्जिंग कहते हैं। ये मोस्टली आम दुकानों पे भी इस्तेमाल किया जाता है। इस काइंड को हम प्रेशर वेल्डिंग की किस्म कहते हैं, क्योंकि इसमें दो दांतों को हरारत भी दी जा रही है और साथ किसी हैमर की मदद से या किसी प्रेस में रखकर उनको दबाव भी डाला जा रहा है। इस चीज़ को हम प्रेशर वेल्डिंग की एक किस्म कहते हैं। Second type of pressure welding is resistance welding. Definition of this welding is this is a group of welding process that use heat and pressure to make welding. The heat comes from electric resistance. इस तरीका में चूँकि इसका जैसे नाम है रेजिस्टेंस, मज़ामती वेल्डिंग कहते हैं। इसमें हम दो दांतों में से करंट गुजारा जाता है, और जब करंट गुजारने पर वो दांतें उस करंट के फ्लो करने में जब मज़ामत वाक़या करती हैं, उस मज़ामत वाक़या होने पर हीट पैदा होती है और उस हीट से दोनों जो दांतें आपस में जुड़ जाती हैं, इसलिए इसको रेजिस्टेंस वेल्डिंग कहते हैं। Students, resistance welding have three kinds of welding. Number one is spot welding, and number two is seam welding. Number three is flash welding. First is spot welding. So spot welding definition is resistance welding process in which fusion of forging surfaces of lap joint is achieved at one location by opposing electrode. लो स्टूडेंट्स, अगर हम इसको देखें स्पार्ट वेल्डिंग को डिफाइन करें तो स्पार्ट वेल्डिंग में एक ट्रांसफार्मर इस्तेमाल किया जाता है जिसको हम 220 वोल्ट्स में ये करते हैं। उसकी प्राइमरी वाइंडिंग को और सेकेंडरी वाइंडिंग हमें 20 से 25 वोल्ट मुहैया करती है, और उसके साथ दो इलेक्ट्रोड लगाए जाते हैं जो कि कॉपर के बनाए जाते हैं। एक इलेक्ट्रोड साकिन हालत में होता है, दूसरा इलेक्ट्रोड मुतहर्रिक होता है जिसको एक फुट पैडल से हरकत दी जाती है। दोनों इलेक्ट्रोड में से बरकी रो गुजर रही होती है। जिन दो दांतों को हम वेल्ड करना चाह रहे हों, उन दोनों को हम लैप जॉइंट की शक्ल में ऊपर नीचे रखकर इलेक्ट्रोड के दरमियान रखा जाता है। उसके बाद हम एक फुट पैडल को दबाते हैं तो ऊपर वाला इलेक्ट्रोड नीचे वाले इलेक्ट्रोड से मुत्तसिल होता है। दोनों इलेक्ट्रोड के दरमियान चूँकि बरकी रो गुजर रही होती है और जो धाती टुकड़े उसके अंदर रखे हैं वो मज़ामत वाक़या करते हैं, और उस मज़ामत की वजह से हीट पैदा होती है और उस हीट की वजह से दोनों दांतें आपस में जुड़ जाती हैं। इसलिए इसको उर्दू में नुक्तादार वेल्डिंग या स्पॉट वेल्डिंग कहते हैं। और चूँकि इसमें प्रेशर इसमें ये इन्वॉल्व है कि वो पैडल के दबाने से ऊपर प्रेशर भी उस पर दबाव डाल रहा होता है और मज़ामत वाक़या होती है, इसलिए इसको स्पॉट वेल्डिंग के नाम से पुकारा जाता है। Next type is seam welding. Seam welding definition is seam welding is similar to spot welding, but ruler are used in place of electrodes. इसमें अगर हम देखा जाए, इसमें स्पार्ट वेल्डिंग मशीन तरह की इसका ट्रांसफार्मर होता है और उसमें वही सेम टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन इसमें जो फ़र्क ये है कि इसमें दो रूलर लगाए जाते हैं और रूलर्स के दरमियान हम मेटल शीट को गुजारते हैं और उस तरह वो वेल्ड होती हैं और मज़ामत वाक़या होने पर वेल्ड हो जाती हैं, बिल्कुल स्पार्ट वेल्डिंग मशीन की तरह। Next type is flush butt welding. Two parts to be joined are clamped in dies. The dies are connected to a transformer. Then a voltage is applied as one part approaches. ये तरीका भी रेजिस्टेंस वेल्डिंग के तरीकों में से एक है जिसमें हम दो धाती टुकड़ों को या टू पीसेस को अलग अलग डाई में क्लैंप करते हैं और उनको आपस में एक दूसरे के करीब कर देते हैं, और जब उनमें से करंट गुजारा जाता है तो उस करंट की वजह से और शिद्दत की वजह से आपस में मज़ामत वाक़या होती है और इस तरफ आपस में जोड़ देते हैं। ये भी रेजिस्टेंस वेल्डिंग की एक किस्म है। स्टूडेंट्स, जो चार्ट आपको सामने अभी नज़र आ रहा है इसको आप मेमोराइज़ कर लें, और जो अभी तक हमने टोटली जो लेक्चर में जो चीज़ें बताई गई हैं इस सारे को आप मेमोराइज़ कर लें और अपनी नोटबुक्स पे चढ़ा लें, जिससे ये आपकी होम असाइनमेंट है।